आगरा और वाराणसी को जोड़ने वाली नई वंदे भारत ट्रेन का शुभारंभ हो गया है। पर्यटक को बढ़ाने के लिए और प्रदेश के दो प्रमुख शहरों को जोड़ने के लिए नई वंदे भारत ट्रेन का शुभारंभ किया गया है, जिसमें सवार होकर यात्री सुविधाजनक सफर कर सकते हैं। आगरा से चलने वाली वंदे भारत सुपर फास्ट ट्रेन के जरिए पर्यटक भगवान विश्वनाथ के दर्शन के लिए वाराणसी पहुंच सकते हैं, तो वहीं वाराणसी से यात्री आगरा का सफर कर सकते हैं। वंदे भारत ट्रेन करीब 7 घंटे में आगरा से वाराणसी का सफर तय करेगी।